दोस्तों, आज हम भय से साहस की ओर चलेंगे। इसको गीता के अनुसार चलेंगे। श्री कृष्ण और अर्जुन ने दिव्य शंख बजाए। दोस्तों, ये शंख सिर्फ युद्ध का ऐलान नहीं था, बल्कि ये भय और विजय का प्रतीक था। आज की जिंदगी में हम सब अपने अपने युद्ध लड़ रहे हैं। जैसे कोई एग्ज़ाम के डर से जूझ रहा है, कि जॉब के इंटरव्यू से, कोई बिजनेस फेलियर से। अक्सर हम डर की वजह से शुरुआत ही नहीं कर पाते। लेकिन गीता सिखाती है, शुरुआत से पहले संकेत, सिग्नल, साहस का होना चाहिए। फिजिक्स की भाषा में सोचिए, साउंड वेव हवा में फैलती है और आसपास के मॉलिक्यूल्स को वाइब्रेट करती है। वैसे ही आपका कॉन्फिडेंस, आपके शब्द, आपका एटीट्यूड आपके आसपास के लोगों पे असर डालता है। रियल एग्जाम्पल से समझो। एपीजे अब्दुल कलाम जी ने इंटरव्यू सोचो। एक साधारण से साइंटिस्ट थे, लेकिन उन्होंने पहला सिग्नल हमेशा साहस और विश्वास का था। यही कारण है कि वो आज मिसाइल मैन और देश के राष्ट्रपति बने। हर दिन आईने के सामने खड़े होकर 2 मिनट बोलो, मैं कर सकता हूं। जी हां, मैं कर सकता हूं। एग्जाम हो, प्रेजेंटेशन हो या इंटरव्यू, शुरुआत ही पॉजिटिव नोट से करें। यही आपका पर्सनल शंखनाद है।